subscribe my channel. हेलो फ्रेंड, टाइम टू टाइम में स्वागत है कि नया वीडियो लेके। आज जो वीडियो लेके आया हूँ वो है मेरी कार के लिए जो सबवूफर परचेस किया था उसके ऊपर वीडियो लेके आया हूँ। लास्ट जो वीडियो मैंने अपलोड किया था वो भी था मेरे सबवूफर के ऊपर, 5 इंच के सबवूफर के ऊपर जो मैंने कार के लिए परचेस किया था। उसकी मैंने साउंड टेस्टिंग किया था मेरे एम्पलीफायर में 25000 जो साउंड किंग है उसके मैं ऐड करके साउंड टेस्टिंग किया था। और आज जो वीडियो है वो मैं जो बॉक्स मैंने प्रिपेयर किया हूँ मेरी गाड़ी के लिए, तो उसका कैसे मैं उसको असेंबल करता हूँ, उसमें कैसे मैं स्पीकर ऐड करूँगा, कैसे कनेक्शन करूँगा और स्पीकर के साथ क्या क्या कंपोनेंट मैं ऐड करूँगा उसके ऊपर मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो शुरू करता हूँ। आप देख रहे हैं ये है मेरा जो 5 इंच का सबवूफर है और ये मेरा 3 इंच का स्पीकर जो बोलते हैं स्पीकर है और ये भी मेरा सबवूफर है। तो मैं ये लकड़ी का बोर्ड मैंने बना चुका हूँ, MDF का बोर्ड मैंने बनाया। मैंने सोचा 2 बॉक्स क्यों बनाऊँ, एक ही सिंगल बॉक्स बनाऊँ और सिंगल बॉक्स के अंदर मैंने 2 बॉक्स से कनेक्शन करूँगा। तो ये और ये जो बॉक्स है एक बॉक्स का कनेक्शन चलेगा और ये है ये दूसरे बॉक्स का, मतलब राइट और लेफ्ट हो गया। तो गाड़ी के डिक्की में रखूँगा, इसीलिए मैंने 2 बॉक्स मैंने नहीं किया, एक ही बॉक्स के अंदर दोनों को फिट करके गाड़ी के पीछे लगाऊंगा। और ये मैं लकड़ी का बोर्ड मैंने लकड़ी का दुकान पे जाके मैंने ये बॉक्स बनवाया, ज़्यादा नहीं 200 रुपये का लिया मेरे ये बॉक्स बनाने के लिए उन्होंने। और ये मैंने उनको लकड़ी जो MDF बोर्ड दे दिया था, उन्होंने बस उसको साइज वाइज काट के उनको ये प्रिपेयर किया था उनको, और ये साइज मैंने खुद दिया था उनको, वो काट दिए थे। तो मुझे ज़्यादा खर्चा आया नहीं, 200 रुपये खर्चा आया ये बॉक्स बनाने के लिए। और अब मैं इसमें ये स्पीकर ऐड करूँगा। ये है मेरे आउटपुट जो कॉर्ड है, वो आउटपुट के कॉर्ड दोनों मैंने दे के रखा हूँ आउटपुट के लिए। तो चलिए दिखाते कैसे मैं इसका कनेक्शन करूँगा। और एक चीज़ है ये स्पीकर के अंदर साथ में, इस स्पीकर के साथ में ये कैपेसिटर में यूज़ करूँगा। कारण जो ये नॉर्मल तो डायरेक्ट बेस में चलेगा और ये स्पीकर ज़्यादा बेस ना ले, ये स्पीकर का बेस लेने का क्षमता कम है। ये देखिए 6 वाट का है, तो मैं सोचा इसको मैं ट्यूटर बना दूंगा ये दोनों को। ये दोनों स्पीकर ट्यूटर के काम करेंगे और बाकी ये जो 5 इंच के वूफर है ये वूफर नॉर्मल वूफर के काम करेंगे। तो इसके लिए ये कैपेसिटर मैं इसमें यूज़ करूँगा। आपको दिखाई दे रहा है कि नहीं, देखिए फोकस करो, हाँ 4.7 UF का है और 250 वोल्ट का है। आप देख लीजिए, इसको ऐड करने से आप कोई भी स्पीकर में आप इसको ऐड करेंगे ना तो स्पीकर ट्यूटर में कन्वर्ट हो जाएगा। आप करके देखिएगा घर में, 4.7 UF 250 वोल्ट। ओके, चलिए मैं आगे काम शुरू करता हूँ। चलिए सबसे पहले मैं कनेक्शन जोड़ता हूँ। पहले मैं इस ट्यूटर में ये दोनों कैपेसिटर को ऐड कर देते हैं। एक के मैंने ऐड कर दिए, दूसरे भी ऐड कर रहा हूँ। देखिए दूसरे का भी मैंने ऐड कर दिया। तो इसमें होगा क्या, एक पे आपको डायरेक्ट लाइन आएगा, दूसरा जो लाइन जुड़ेगा उसके कैपेसिटर के थ्रू में जुड़ेगा। तो क्या होगा इसका, तब ये इसमें ये नॉर्मल स्पीकर से ट्यूटर में कन्वर्ट होगा। अब देखिए कैसे मैंने कनेक्शन जोड़ा है, ऐसे भी आपको जोड़ना है। चलिए मैं आगे जोड़ता हूँ, आप देखते रहिए, फिर आगे मैं कनेक्शन दिखाता हूँ आपको। चलिए ये भी कॉर्ड मैंने जोड़ दिया इसके साथ। अब ये तैयार है दोनों। अब आप घर में ये चीज़ ट्राई करके देखिएगा, 100% आपको रिजल्ट मिलेगा इसमें। क्या नंबर बताया मैंने, 4.7 UF
250 वोल्ट। तो चलिए पहले अब मैं इसका कनेक्शन जोड़ता हूँ। क्या कनेक्शन करूँगा मैं आपको दिखा देता हूँ। ये मैं सीरीज़ कनेक्शन करूँगा। इसको कनेक्शन दो तरह का होता है, पैरेलल और सीरीज़। मैं इसका सीरीज़ कनेक्शन करूँगा। सीरीज़ कनेक्शन इसको बोलते हैं, जैसे मानिए ये इसका माइनस पॉइंट, इसका प्लस पॉइंट, और इसका ये माइनस पॉइंट और ये इसका प्लस पॉइंट। तो इसका मैं प्लस पॉइंट से इसका माइनस पॉइंट को जोड़ दूंगा ऐसे, ठीक है। और जो मेन जहाँ से पावर आ रहा है मेरा, इसका भी एक प्लस एक माइनस है, तो इसका माइनस यह लग जाएगा और इसका जो प्लस है वो चल जाएगा प्लस के साथ ऐसे। तो ये कनेक्शन मैं इसमें करने वाला हूँ। तो ऐसे ही मैं इसमें क्या करूँगा, सेम बूफर जो है इसे भी ये सेम कनेक्शन करूँगा। ओके, तो इसका माइनस पॉइंट को मैं यहाँ जोड़ देता हूँ। मैंने माइनस को जोड़ दिया यहाँ पे। इसका माइनस, इसका प्लस, ठीक है। तो ऐसे करके मैं कनेक्शन जोड़कर ये बॉक्स प्रिपेयर करूँगा। तो चलिए मैंने बॉक्स प्रिपेयर कर लेता हूँ, फिर आता हूँ वीडियो पे। मेरा ऑलरेडी कनेक्शन हो चुका है, देख सकते हैं आप। मैं ऑलरेडी कनेक्शन जोड़ चुका हूँ सारे में, और मैं इसमें अब स्क्रू लगा के पेच के देखिए टाइट करूँगा। उसके बाद अब मैं आप लोग को इसका साउंड सुनाऊँगा। तो चलिए इसका मैं पेच लगा लेता हूँ। मेरा ये बॉक्स पूरा प्रिपेयर हो चुका है, आप देख सकते हैं। मैं और इसके साथ मैंने एम्पलीफायर का कनेक्शन भी कर चुका हूँ साउंड सुनाने के लिए। ये है मेरा पूरा बॉक्स, और इसका मैं साउंड प्ले करके आपको सुनाता हूँ। तो आई थिंक इसका साउंड आप लोग को अच्छा लगा होगा। तो ये बॉक्स मैं अपनी गाड़ी में फिट करूँगा, उसका मैंने वीडियो आपको सुनाऊँगा, वीडियो बना के अपलोड करूँगा, उसका भी साउंड सुनाऊँगा आपको। तो होप आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इसका साउंड अच्छा लगा होगा। अच्छे लगे तो लाइक ज़रूर करना, शेयर करना, और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना। आज के लिए इतना ही, बाय, थैंक यू।